जी, आज हम एक टायर बनाएंगे और देखते हैं इसमें क्या हुआ है। अभी ये जो है ना हवा बार बार कम कर जाता है ये, तो अब हम इसको पानी में चेक करेंगे। मैं टायर को चेक करता हूँ, देखता हूँ इसमें क्या हुआ। ये हवा कम कर रहे हैं बार बार। लग रहा है कि टायर में कोई पंचर है। लग रहा है टायर में कोई पंचर नहीं है, लेकिन इसको मैं ऊपर से पूरा चेक करूंगा कि कोई कील वगैरह ना लगी हो ऊपर। कुछ ऐसे पंचर भी होते हैं जो पानी में डुबोने से नज़र नहीं आते, लेकिन ऊपर कील लगी होती है, बहुत कम हवा निकल रही होती है उसकी। ऊपर से इसको अच्छी तरीके से देखना पड़ता है। मैंने देखा है इसके वाल में से हवा निकल रही है, इसका वाल थोड़ा कमज़ोर है और मैं इसका वाल चेंज करूँगा। तो जब इसमें हवा का प्रेशर होता है तो ये हल्के हल्के हवा निकालता रहता है, और ये पानी में भी हल्का हल्का निकाल रहा था हवा यहाँ से। मैंने अभी इसमें नया वाल लगा दिए। अब जो है मैं इसका वाल चेक करूँगा, सही है वाल। तो मैं इसको मीटर पे 30 पॉइंट करूँगा। हवा इसमें ज़्यादा थी, मैंने इसको चेक करना था कि कोई पंचर ना हो इसमें। जो मैंने इसकी 30 पॉइंट मीटर पे हवा बराबर कर ली है। रोज ये जो है हवा कम कर रहा था ये टायर। मैं इसको फिट करूँगा। इसके भी लंबे स्टड हैं जैसे BMW के होते हैं। मैं इसके नट सारे लगा लूँगा। मैं इसको टाइट करूँगा नटों को। मैंने इसके सारे नट टाइट कर लिया। अब मैं इसका जैक थोड़ा और ऊपर उठाऊंगा और इसके नीचे मैंने घोड़ी लगाई हुई है, तो सारा गाड़ी का वज़न जो है वो घोड़ी पे आया हुआ था। अब मैं इसके नीचे से घोड़ी निकालूंगा। मैं जैक को डाउन करूंगा। अभी आहिस्ता आहिस्ता गाड़ी नीचे आ गई। तो मैंने जैक बाहर निकाल लिया। अब मैं इन नटों को टाइट करूंगा।